नमस्कार दोस्तों, मैं मोनिका जैन अपने चैनल एक्यूप्रेशर वर्ल्ड में एक बार फिर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे बदलते हुए मौसम से कई सारी दिक्कतें जो हो जाती हैं, सर्दी, खांसी, जुकाम, गले में दर्द, उनसे कैसे छुटकारा पाया जाए, कैसे उनसे दूर रहा जाए। उससे पहले दोस्तों मैं आपसे कहना चाहती हूँ, अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज उसे सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर जरूर क्लिक करें, जिससे कि मेरे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके और आप उनका लाभ ले सकें। चलिए दोस्तों, आपका ज्यादा समय ना लेते हुए मैं आपको वो पॉइंट बताऊंगी जिस पर हल्का सा प्रेशर डालेंगे और ब्लैक कलर लगाएंगे, मेथी या मैग्नेट लगाकर आप अपने आप को सर्दी, खांसी, जुकाम, गले के दर्द से छुटकारा दिला सकेंगे। दोस्तों देखिए, थंब लेंगे, थंब में बाहर की साइड ये पॉइंट आता है। दोस्तों मैं आपको ब्लैक कलर के मार्कर से मार्क करके बताऊंगी, जिससे कि आप इजीली इसे समझ सकेंगे और लगा सकेंगे। देखिए दोस्तों, ये LU11 करके पॉइंट होता है, लंग्स का पॉइंट है। ये बाहर की साइड आता है, फिंगर की साइड नहीं आएगा। देखिए दोस्तों, थंब में बाहर की साइड आएगा ये, और ये पॉइंट बायलेटरल होता है, मतलब कि दोनों हाथों में होता है। आप इसे दोनों हाथों में लगा सकते हैं। दोनों हाथों में लगाने पर आपको इसका बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। आप इस पॉइंट पर एक मेथी दाना लगा सकते हैं या फिर एक मैग्नेट भी लगा सकते हैं। देखिए दोस्तों, इस तरह से एक मैग्नेट लेंगे और इस पॉइंट पर आप लगा लेंगे। दोस्तों दोनों हाथों पर आप लगाएंगे तो बहुत जल्दी आपको रिलीफ आ जाएगा। आप देखेंगे कुछ ही घंटों में आपको आराम आ गया है। दोस्तों कई सारे लोग पूछते हैं, मैम मैग्नेट कहाँ से मिलेगा। मेरे पास में कई सारी मेल्स आती हैं, वो पूछते हैं, मैम मैग्नेट तो हमारे यहाँ पर मिल नहीं रहा है, हम कहाँ से मैग्नेट लें। तो दोस्तों आप हमें व्हाट्सअप नंबर दे रखे हैं, उन पर व्हाट्सअप भी कर सकते हैं, अपना एड्रेस भेज सकते हैं और जितना क्वांटिटी में आपको मैग्नेट्स चाहिए वो भेज सकते हैं। चलिए दोस्तों देखिए, इस तरीके से आपको ये मैग्नेट लगाना है। इसे 5 से 6 घंटे तक अपने हाथ पर लगा रहने देंगे। आप देखेंगे कि आपकी सर्दी, खांसी, जुकाम, गले के दर्द में कितनी राहत आ गई है और कितना आपको आराम मिल गया है। दोस्तों 2 से 3 दिन तक इस पॉइंट को आप लगाएंगे, आप देखेंगे बिल्कुल ठीक हो गए हैं। चलिए दोस्तों, आज की वीडियो आपको कैसी लगी है मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और ज्यादा से ज्यादा इस वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर करें। दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। मिलेंगे अपनी अगली वीडियो में किसी और जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों, धन्यवाद।